अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। और जो भाई ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भाई शौक को लाजमी सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियो बना के दिखाती हूँ। और जिस तरह आप देख भी रहे हैं मेरा गला ख़राब, बोलने में भी काफ़ी तंगी हो रही है। और आपको बताते हैं जो हमने कैल्शियम पी का सिरप यूज़ करवाया था उसका इतना अच्छा रिजल्ट है कि हमारे काफ़ी बर्ड ने अंडे वगैरह भी दे दिए हैं। इसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। आप लोग भी कैल्शियम पी का सिरप यूज़ करवाया करें। और आज आपको दिखाते हैं अपने सेटअप की तरफ कि किन किन बर्ड ने अंडे वगैरह दिए हुए हैं। चलें आपको दिखाते हैं जो हमारे खालों ने भी अंडा दे दिया। ये देखो हमारे खालों ने भी अंडा दे दिया। यहाँ हमारे ये भी अंडा दे दिया। यहाँ हमारे पैर में भी अंडे दे दिए। यहाँ पे हमारे चीलों के बच्चे निकले हुए हैं। यहाँ पे हमारे सबसे फेवरेट कबूतर लगते हैं माशाल्लाह। यहाँ हमारे ब्लैक के बच्चे माशाल्लाह एक नंबर हैं। और इनकी माँ ने अंडे भी दे दिए। ये सारा कैल्शियम की वजह से ही है, तो ब्रीडिंग अच्छी होती है। यहाँ पे हमारे माशाल्लाह तो चेक करो माशाल्लाह। माशाल्लाह यहाँ पे हमारे डायमंड है। ये हमारे उड़ने वाले कबूतर माशाल्लाह। यहाँ पे हमारे काफी यहाँ में हमारा शराबियों का पूरा फायदा कितने पैर है। ये शराबी का बच्चा माशाल्लाह बड़ा हो। यहाँ हमारे ब्लैक शराबी और आपको करें के बच्चे दिखाता हूँ। एक अपने बाप पर एक अपने माँ पर।
अब आपको दिखाते हैं, हम अपने परिंदों को भी दाना डालते हैं। देखें, ये कितने शौक से दाना खा रहे हैं। अब दिखाता आपको हमारे खरगोश ही माशाल्लाह खा रहे हैं। इनको भी डाला नहीं, ये पहले खाना लग गए मुझे। ये चेक करो, माशाल्लाह कितने प्यारे।
एक अपने मुर्गे को डालते हैं दाना ताकि खा लें। अब अपने परिंदों को बंद करते हैं। अब आप देखिए किस तरह हम बंद करते हैं। उम्मीद करता हूँ सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। और जिन भाई ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो बस शौक को और भी सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको अच्छी अच्छी अपडेट वगैरह भी देते रहें। और हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट लाजमी किया करें। और इंशाल्लाह मिलते हैं अब अगली वीडियो पर। आप दे हमें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।